हमारे शॉप पे, क्योंकि हमारी गाड़ी में हो गया है सीएनजी की दिक्कत। और सीएनजी की दिक्कत होने के बाद वो खड़ी हमारी गाड़ी, आपने देखी पता ना। और गाड़ी कितनी गंदी है वो भी बता रहा हूँ। ये देखो कितनी गंदी है। छोटी नीली धूल, छोटी कहाँ रही है धूल। और ये देखो, देखा आपने। तो इस ब्लॉग को यहीं एंड करता हूँ, क्योंकि हमारी गाड़ी रिपेयर होगी तो आवाज़ आएगी, इसलिए आवाज़ की वजह से नहीं आ पाएगी मेरी आवाज़, इसलिए बताइए।